दोस्तों अक्सर आपने ट्रेन के पीछे ये क्रॉस टाइप का साइन जरूर देखा होगा, लेकिन दोस्तों कभी आपने सोचा है कि ये ट्रेन के पीछे एक्स टाइप का क्यों बनाया जाता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सच्चे इंडियन हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेंगे। लेकिन दोस्तों कमेंट में बताएंगे कि आप ट्रेन में बैठे हो या नहीं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि ये एक्स टाइप का साइन होता क्यों। दोस्तों आपने देखा होगा कि जो हमारे भारत में जो ट्रेनें चल रही है वो काफी लंबी होती है और ड्राइवर जो होता है वो सबसे आगे बैठता है। ट्रेन के सबसे पीछे वाले डिब्बे पर दोस्तों एक कर्मचारी और होता है जिसके हाथ में हरी और लाल झंडी होती है। लेकिन दोस्तों लंबी ट्रेन होने के बावजूद अगर कोई डिब्बा छूट जाता है तो उसका पता नहीं चल पाता है और इसलिए हम क्रॉस साइन का यूज करते हैं और ट्रेन के पीछे हमेशा क्रॉस साइन लगा होता है।